नमस्ते जी। कान संबंधी एक समस्या होती है जिसे टिनिटस अथवा कर्णनाद कहते हैं। बिना किसी बाह्य कारण के, बिना किसी बाह्य शोर शराबे के कई बार कान में एक अजीब सी आवाज आने लगती है, घंटियां सी बजने लगती हैं, सू सू आंधियां सी चलती हुई महसूस होती हैं। कई बार ऐसा होता है जैसे ढोल पर थाप पड़ रही हो। ऐसी कई प्रकार की आवाजें कान में आने लगती हैं। उसको टिनिटस अथवा कर्णनाद के नाम से जानते हैं। व्यक्ति बहुत परेशान हो जाता है। कई बार तो देखने में आया है, बुजुर्ग लोग आते हैं कि अवसाद की स्थिति हो जाती है, नींद बाधित हो जाता है, व्यक्ति सो नहीं सकता ठीक प्रकार से, बेचैन रहने लगता है। दूसरे को कई बार तो ये आवाज बिल्कुल सुनाई नहीं देती। कई बार चिकित्सक इस आवाज को सुन भी पाते हैं, लेकिन वो कम रोगियों में ऐसी स्थिति होती है। रोगी को खुद ही आवाज सुनती है, दूसरा उसका अंदाजा बहुत कम लगा पाते हैं। तो ये बहुत विकट स्थिति होती है। रोगी कहता है मेरे कान में आवाज आ रही है, दूसरे को आभास भी नहीं होता, और इसमें व्यक्ति धीरे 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 अवसाद की स्थिति में जाता चला जाता है। बहुत विकट स्थिति बनती है, नींद नहीं आ पाती, सर में दर्द रहने लगता है और बड़ी पीड़ादायक स्थिति हो जाती है। देखते हैं जिन मरीजों को ये समस्या होती है, बड़े दुखी आर्त भाव से वो व्यक्ति आकर के निवेदन किया करते हैं। तो मैं आज इसके उपचार के बारे आपको बताने जा रहा हूं। सबसे पहले हमें वात कारक भोजन का प्रयोग बिल्कुल बंद कर देना चाहिए, क्योंकि यह एक प्रकार का वात रोग है, वायु रोग है। जैसे आलू, अरबी, भिंडी, बैंगन, गोभी, उड़द, चावल बासी खाना। राजमे छोला चावल यदि आप सेवन करने के इच्छुक है तो दिन के समय खाइए, शाम को न खाएं। और उसमें भी कुछ मात्रा में लौंग और काली मिर्च डाल दें, जिसके उसका वात कारक जो गुण है वो नष्ट हो जाए। इस बात का विशेष ध्यान रखें। शाम का भोजन 6 बजे के बाद आप न करें, क्योंकि भोजन जब देर से हम करते हैं पचता नहीं, वो सड़ता है, फिर इसमें वात बढ़ती है शरीर के अंदर। तो इस बात का विशेष ध्यान रखें। डेयरी प्रोडक्ट कंप्लीट बंद कर दें, दूध, दही, घी आदि कंप्लीट बंद रखें, इस चीज का ध्यान दें। जितना हो सकता है प्राकृतिक आहार, संतुलित अंकुरित भोजन और फलाहार पर विशेष ध्यान दें, भोजन का ध्यान रखें। एक्यूप्रेशर की जहां तक बात है, छोटी उंगली और उसके साथ वाली उंगली, दोनों उंगलियों के मध्य में जो बीच में खाली स्थान होता है, इसके ऊपर एक्यूप्रेशर करना होता है, दोनों हाथों में और दोनों पैरों में। 2 मिनट से लेकर के 5 मिनट तक एक्यूप्रेशर करेंगे आप। उसके बाद प्राणायाम वैसे तो आप सब कर सकते हैं, लेकिन अनुलोम विलोम इसमें विशेष लाभदायक होता है। अनुलोम विलोम इसमें 1-1 घंटा करिए तो आपकी कर्णनाद की समस्या में जबरदस्त लाभ होगा आपको। 1-1 घंटा अनुलोम विलोम आपको करना। गहरा श्वास बाई नासिका से भर लेना, बाई नासिका से खाली कर देना, और जिससे खाली किया उसी से पुनः भर लेना और पहले वाली नासिका से छोड़ देना। इसी प्रक्रिया को बार बार आप करते रहें, लगभग 1 घंटा करें। इसके बाद एक और प्राणायाम होता है जिसे कर्ण रोगांतक प्राणायाम कहा जाता है। इसमें क्या होता है कि हमने सहज भाव से सामान्य श्वास ले लिया, श्वास भरने के बाद मुंह भी बंद रखेंगे और नासिका को भी बंद कर लेंगे, और धक्के पूर्वक श्वास को हमने बाहर पंप फेंकने का प्रयत्न करना है। सांस जाएगा कहीं नहीं, लेकिन आपको जोर लगाना है कान के ऊपर। तो इसमें कर्णनाद की समस्या हो, आपके बहरेपन की समस्या हो, ये ध्यान रखें। जिनको कान में छेद हो रखा हो या पस गिरी हुई हो, इन्फेक्शन हो, वो इसको ना करें। खांसी जुकाम हो तो इसको ना करें, बाकी सब कर सकते हैं। जबरदस्त है ये कान के रोगों को दूर करने के लिए। इसे कर्ण रोगांतक नाम ही इसलिए दिया गया। तो कर्ण रोगांतक आप करें, अनुलोम विलोम करें, बाकी जो भी आप करना चाहें कर सकते हैं। और इसमें शिरोधारा आप करा सकते हैं, कर्ण धूपन आप कर सकते हैं, विशेष औषधि द्वारा कान में धूपन किया जाता है, वो कर सकते हैं। रेड लाइट से कान को सेका जा सकता है। लहसुन की कलियां सरसों के तेल में जला करके और वो तेल गुनगुना कान में हम डाल सकते हैं। ये तो थे सारे घरेलू यौगिक आहारचर्या से संबंधित चीजें। अब हम औषधियों की बात करते हैं। तो पहली बात तो ये ईयर ड्रॉप है, ये कान में हम प्रतिदिन डालें तो इससे जबरदस्त लाभ होता है। अब खाने की बात हम करते हैं तो इम्यूनोग्रिट गोल्ड और ईयर ग्रिट गोल्ड दोनों 1-1 अथवा 2-2 व्यक्ति की सामर्थ्य के अनुसार सुबह शाम खाली पेट जल के साथ सेवनीय आवश्यक है। और भोजन करने के बाद सारीवादी वटी और चंद्र प्रभा वटी, इनको 2-2 की मात्रा में हमने सेवन करना है 2 बार।
ये ध्यान रहे। और एक विटामिन बी कॉम्प्लेक्स सुबह नाश्ते के बाद, अल्पाहार के बाद विटामिन बी कॉम्प्लेक्स 1 कैप्सूल रोजाना आप सेवन करिए। इतना आप कर लेते हैं तो जबरदस्त लाभ होता है। जिनके पास ये लेटेस्ट औषधियां उपलब्ध ना हो तो इसमें जो पुरातन परंपरा से हमारी औषधियां चली आ रही थी उनके बारे बता देता हूं। सारीवादी वटी, चंद्र प्रभावटी और विष तेंदुकवटी, इन तीनों का एक एक का भोजन नाश्ता करने के बाद दिन में 3 बार एक एक आप सेवन कर लेते हैं। यौगिक क्रिया, एक्यूप्रेशर, प्राणायाम आदि जैसे मैंने आपको बताया वैसे आप कर लेते हैं तो आपकी कर्णनाद की समस्या नहीं रह सकती। करना आपको है, ठीक आपको होना है। कोई परामर्श की आवश्यकता हो तो आप हमारे फोन नंबर्स पे संपर्क कर सकते हैं व्हाट्सएप डाल करके। तो आज इतना ही। आपका अपना रणधीर योगार्थी, पतंजलि मेगा स्टोर, चरखी गेट, चरखी, दादरी, हरियाणा। फोन नंबर नोट कर लें 8950096227। धन्यवाद।